बीघा में बंसीलाल जी कितना गेहूं होता है? 10 से 12 कुंटल। अगली बार अपने खेत में अच्छे बीज लगा करके, अच्छे से खाद दे करके हमारा प्रयास रहेगा। 1 बीघा में 50 कुंटल गेहूं होना चाहिए, 50 कुंटल। बताइए, मैं आपकी किस प्रकार सहायता कर सकती हूँ? जी मैम, वो हमने अपने मुख्यमंत्री जी का वीडियो देखा था मैम। उन्होंने बोला था कि वो 1 बीघे में 12 कुंटल गेहूं बेचते हैं। तो उन्होंने बोला था मैम कि 1 बीघे में 50 कुंटल गेहूं बेचे। तो मैम वो कौन सी वेराइटी है मैम वो? सर, हमारे पास इसकी मतलब पोर्टल पर अभी जानकारी अपडेट नहीं हुई है। वो घोषणा की गई है लेकिन हमारे पोर्टल पर अपडेट नहीं की गई है, तो हमारे पास इसकी जानकारी अभी उपलब्ध नहीं है, जो कि आपको जानकारी उपलब्ध करा पाया हम। जी मैम, मैं तो उससे ही देख कर